नमस्कार किसान भाइयों। आज मैं धान की फसल का निरीक्षण करने किसान के खेत पर आया, जहां फार्म स्कूल लगाया गया है। देखा गया धान की फसल लहलहाती हुई। साथियों, इस समय धान की फसल में कीटों का प्रकोप शुरू हो गया है। उसके संबंध में मैं आप लोगों को कुछ दवाओं का नाम बताऊंगा। पहले कीटों का नाम, उससे संबंधित दवाओं का नाम। अगर आपकी धान की फसल में इन कीटों का प्रकोप होता है तो आप इन दवाओं का समय से प्रयोग कर अपनी फसल को सुरक्षित करें। अधिक जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। धान की फसल में टिड्डी कीड़े को इन चरणों का पालन करके रोका जा सकता है। धान के खेतों में और बाहर खरपतवार और घास की सफाई करके चावल के कीड़ों की जनसंख्या निर्माण को रोके। कटाई के बाद खेत तक गहराई तक और फिर इसे पानी दे ताकि स्टेम बोरर के अवशेष मर जाएं और अगली फसल को नुकसान न पहुंचाएं। मुख्य क्षेत्र में पौधे लगाने से पहले कीटों के अंडे को मुख्य क्षेत्र तक पहुंचने से रोकने के लिए पौधों के ऊपर की तरफ से 1.5-2.0 इंच की पत्तियों को काट लें। पक्षियों के बैठने और कीड़ों को खाने के लिए खेत में बांस के खंभे, पक्षी पर्चर स्थापित करें। स्टेम बोरर के वयस्क पुरुषों को आकर्षित करने और फंसाने के लिए खेत में प्रति हेक्टेयर 20 फेरोमोन ट्रैप तक लगाएं। स्टेम बोरर आबादी को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करने के लिए हर 10-12 दिनों में जाल में लालच बदलें। धान के खेतों में एक अलग दुर्गंध के साथ भूरे रंग के कीड़े की उपस्थिति। कान काटने वाली इल्ली। धान के पौधे के कानों को नुकसान, जिससे अनाज की पैदावार कम हो जाती है। 2. धान की कटाई में गुंधी बग को नियंत्रित करने के लिए एथोफेनोप्रोक्स 10% EC 1 मिलीलीटर पानी या लैम्ब्डा साइहेलोथ्रिन 5% EC 0.5 मिलीलीटर पानी का छिड़काव करें। 3. धान की कटाई में कान काटने वाली इल्ली को नियंत्रित करने के लिए क्विनोलफॉस 25% EC 2 मिलीलीटर पानी का छिड़काव करें। 4. पुष्पगुच्छ में 80-85% दाने पकने पर चावल की फसल की कटाई करें। कटाई से पहले वर्षा पर नजर रखें और सुनिश्चित करें कि कटे हुए धान को सुरक्षित स्थान पर रखा गया है। 5. संभावित अगले प्रश्न। उल्लिखित कीटनाशक कहां से खरीदें? कीट प्रबंधन के लिए कौन सी योजनाएं उपलब्ध हैं? उल्लिखित कीटनाशकों के लिए जैविक विकल्प। जहाँ सबसे पहले उगे सूरजवा कौआ बोले काँव रे। लहर लहर लहराए फसलिया इहे हमरे गाँव रे। लहर लहर लहराए फसलिया।